वाओ गाइस अमेजिंग। देखो गाइस आज हम आपके लिए लाए हैं डोरेमोन बिल्कुल न्यू। और देखो ये डोरेमोन ढोलक भी बजाता है। चलो इसकी जल्दी से अनबॉक्सिंग करते हैं, जल्दी से इसको खोलते हैं और देखते हैं इसके अंदर क्या निकलता है। देखो दोस्तों डोरेमोन, देखो दोस्तों डोरेमोन। वाओ इसके पेट में एक खाली जगह क्या दिख रही है, लगता है और भी कुछ है। इसको निकालते हैं गाइस। वाओ देखो ये रहा डमरू डोरेमोन का, ये रहा गाइस। देखो अच्छा ये इसके पेट में लगेगा। वाओ गाइस अमेजिंग। तो चलो इसके पेट में इस डमरू को लगाते हैं जल्दी से, फिर देखते हैं कैसे बचता है गाइस। देखो जल्दी से अब इसको लगाते हैं हम। देखो गाइस ऐसे पकड़ के इसको इसके पेट में हम ऐसे लगा देंगे डोरेमोन को। देखो यहाँ से, देखो अप साइड से हम ऐसे फिट कर देंगे इसको। देखो गाइस अब ये लग चुका है। देखो चलो अब हम इसको चला के दिखाते हैं ये कैसे चलेगा गाइस। देखो इसके यहाँ पे एक चाबी है, तो हम इस चाबी को देखो गाइस घुमाएंगे, इस चाबी को घुमाएंगे हम तो डोरेमोन चलने लगेगा गाइस। देखो तो गाइस चलो हम चाबी घुमाते हैं अब। देखो ये रही चाबी और हम चाबी घुमाएंगे तो डोरेमोन चलेगा। अब देखो वाह गाइस देखो अब डोरेमोन चलने लगा। देखो और ये तो हिल भी रहा है गाइस। देखो इधर से उधर हिल रहा है तो। वाह कितना कमाल का डोरेमोन है गाइस। देखो वाह डोरेमोन, डोरेमोन आया, डोरेमोन आया, डोरेमोन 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 आया। देखो गाइस चलो अब देखते हैं ये क्या है गाइस। ये तो एम्बुलेंस है। देखो चलो इससे डोरेमोन को टक्कर लगवाते हैं। ये डोरेमोन को भाई टक्कर मार दी इस गाड़ी ने तो। चलो अभी क्रेन आ रही है। देखो अभी ये क्या करेगी, इस गाड़ी को टक्कर मारा। ओ भाई इसने तो इस गाड़ी को टक्कर मार दी। देखो गाइस डोरेमोन अभी भी लेट के बजा रहा है ढोल को। वाह गाइस देखो अब इस ट्रेन को लेके आते हैं। इस ट्रेन को गाइस इसमें टक्कर लगाते हैं। देखो कितने सारे ये ट्रक हैं और ये ट्रेन आ रही है हमारी। ओ गाइस इसने तो सबको देखो तोड़ते हुए जा रही है ये तो गाइस। ओ गाइस इसने तो सब कुछ तोड़ दिया। देखो ओ भाई इसने तो ओ भाई देखो गाइस का ट्रेन पलट गई और अभी हमारा ट्रक जाएगा स्पीड में। देखते हैं ट्रक क्या करेगा। वाह गाइस ट्रक जा रहा है, ट्रक ने भी देखो टक्कर मार दी। भाई साहब ट्रक गाइस पलट के गिर गया। देखो अभी एक और क्रेन जा रही है, क्रेन देखते हैं क्या करेगी। ओ भाई देखो ये क्रेन तो गाइस देखो क्या करती है ये। भाई ये क्रेन भी खुद ही गिर गई। अब देखो एक रोलर कोस्टर जाएगा गाइस, देखते हैं अभी ये क्या कर पाता है यहाँ पे जाके। ये तो देखो टेढ़ा मेढ़ा होके जा रहा है गाइस। देखो देखो और ये देखो भाई ये तो इसने तो ट्रेन को भी टक्कर मार दी और ये खुद गिर गया गाइस। ये तो पहले से गिरी हुई है क्रेन। देखो गाइस देखो और ये वाला एक और देखो रोलर कोस्टर। अब इसको दिखाते हैं हम क्या करेगा ये। देखो गाइस चल रहा है, चल रहा है। देखो गाइस अब ये जा रहा है यहाँ पे ट्रेन के पास और देखो इसने भी टक्कर मार के गिर गया ये। अब डोरेमोन आएगा लग रहा है। देखो डोरेमोन टूट गया और ये ढोलक बजाते बजाते आ रहा है। देखो देखो गाइस डोरेमोन आ रहा है और ये क्या, ये तो भाई इसके ऊपर छलांग मार के चढ़ गया डोरेमोन, पर नीचे गिर गया। देखो गाइस डोरेमोन के चोट लग गई। देखो गाइस डोरेमोन गिर गया। तो चलो मिलते हैं अगली वीडियो में, जब तक के लिए बाय दोस्तों। लाइक और सब्सक्राइब कर देना चैनल को।